ये अब सर्विस स्टेशन है जो नया यहाँ पर बना है हमारे एरिया में। तकरीबन 2 माह से मैं देख रहा था, गुजरते हुए मैं अक्सर मुझे ख्याल आता था तो यहाँ से भी मैं अपनी गाड़ी को वॉश करवाऊँ। कैसी क्वालिटी इनकी वॉश क्वालिटी तो इनकी आउटपुट तो अच्छी है, बड़ा स्पीडी इन्होंने काम किया। और अभी मैंने कोई तकरीबन आधा घंटा पहले गाड़ी यहाँ पर लेके आया था। मैंने पूरी गाड़ी में मैंने हवा लगवाई और फिल्टर साफ करवाए। अब ये सारा इसका व्यू है। सर्विस स्टेशन तो काफ़ी बड़ा है, इजीली जो है ना 4-5 गाड़ियाँ यहाँ पे इजीली पार्क हो जाती हैं और इजीली जो है ना ये वॉश कर लेते हैं। स्टाफ भी इनके पास अच्छा खासा है। तो ये इसका सारा व्यू है पीछे से, ये गाड़ी है पीछे मेरी।